क्या कर रहा है ये? चलो ये इसका ट्रैक है और ये क्या इसे कंप्लीट कर पाएगा बिना तोड़े? बुझ गया। चलो थोड़ा सा। हाँ ठीक है चल आगे छोड़ दे उसके अंदर आगे बढ़ाओ। चलो देखते हैं इसको पूरा कंप्लीट कर पाता है नहीं कर पाता। थोड़ा सी बैक है, मोड़ो पहले उधर, राइट लेफ्ट, थोड़ा सी बैक, फिर मोड़ो और मोड़ो और मोड़। चलो बच गया। धीरे-धीरे खेलने में चल रही है। मोड़ना भी था ना। और पीछे करो, मोड़ो। अरे पीछे वाली गाड़ी से उल्टा कैसे चल? अच्छा ये उल्टा है। यहाँ पे आ रही है इसको काफ़ी मुश्किल। इस मोड़ पे चलाना हो गया इसके लिए काफ़ी हार्ड। क्या मानव इसको पार कर पाएगा? कर देगा। इसकी दादी बोल लिया कर देगा। क्या मानस कर देगा ये भाई कंप्लीट इसको? नहीं कर पाएगा। मानस बोला नहीं कर पाएगा। ये गाड़ी का पीछे करके वो उधर कैसे होता? सीधे कर पीछे पीछे मोड़ो आगे लगे ना। मोड़ना है ढीला। बच गया। इसने रेलिंग को तोड़ा है पर चलो देखते हैं। आगे बढ़ो नेक्स्ट। चलो मोड़ दे। हाँ मोड़ मोड़ फिर से मोड़। ज़्यादा हो जाएगा, टकरा गया। अरे इसने रोलिंग तोड़ दी फिर से। फिर यार यहाँ पे से ये कंप्लीट नहीं कर पाया इसको। चलो एक मौका और देते हैं। क्या ये कर पाएगा? बैक गाड़ी लगता है फंस गई है। थोड़ा सी हेल्प करनी पड़ेगी। निकालो उसको थोड़ा सी ऊपर खिसका के। पर इसने सारा ट्रैक को तोड़ चुका है ये। धीरे-धीरे दबाना हो तो वो काम होता है आराम होता है। देखते हैं कौन कितनी देर में हो जाता है यहाँ तक। चल सीधे ले जा। तो सीधे आ गई। चलो देखते हैं क्या ये फिनिश लाइन तक बिना तोड़ फोड़ के जा पहुँचता है। ओह ये इसने फिनिश किया कितने टाइम में? 3 पॉइंट